अस्सलामुअलैकुम। साकिब टेक्नोलॉजी में आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान भर में मोटरसाइकिलों की कीमतों के हवाले से बहुत अरूज पर है। मैक्सिमम आम मोटरसाइकिल भी अगर आप खरीदना चाहते हैं, चाइना के हवाले से भी अगर आप खरीदना चाहते हैं, खरीदने को ख्वाहिशमंद हैं, मार्केट में जाते हैं 45,000 50,000 रुपए से कम नहीं मिलने वाला आप लोगों को। तो सबसे पहले आपको बताते हैं इस ऑफर के बारे में। ये बहुत ज़बरदस्त ऑफर है, आपको पूरे पाकिस्तान में ये मोटरसाइकिल मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ 19,000 रुपए में। इसकी स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के बारे में आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसकी रफ्तार के बारे में बात की जाती है। आम चाइना मोटरसाइकिल की रफ्तार भी 150 किलोमीटर होती है मीटर के हिसाब से, लेकिन रीडिंग की देखी जाए तो 95 इसके हवाले से बात की जाए तो ये 20 किलोमीटर इसकी 20 स्पीड से मुतयन है। लेकिन इसके मैक्सिमम जो है 120 चलने वाला है। जिस तरह आप जानते हैं कि हर ब्रांड जो दिखाने में कुछ और होता है, लेकिन रियल में कुछ और होता है। तो दिखाने में 120 है, लेकिन 120 तक जो है सुई नहीं जाती। इसकी रेस जो है एक्सीलेटर 120 तक नहीं जाता, बस 80 85 तक ही दम तोड़ता है। तो इस हवाले से इस मोटरसाइकिल की बेहतरीन क्वालिटी है। ये 120 किलोमीटर फुल जो है अपनी रफ्तार सर अंजाम देता है। के हवाले से अगर बात की जाए सिर्फ और सिर्फ 19,000 रुपए है। जो लोग नहीं खरीदना चाहते हैं और जल्दी से खरीदेंगे, इसकी शेप के हवाले से अगर बात की जाए तो इसकी शेप ज़बरदस्त है। ये प्लास्टिक बॉडी में है, पीछे जो है ये लोहे में है। तो बहुत सारे नए नए मोटरसाइकिलों में इस हवाले से फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। पाकिस्तानी मोटरसाइकिल है, जी हाँ, पाकिस्तान में पहली बार बनाया गया है, शानदार बनाया गया है। और इसकी कीमत के हवाले से अगर बात की जाए तो इंतहाई कम कीमत पर आपको दिया जा रहा है। जिस तरह के आप जानते हैं कि पाकिस्तान में कोई भी अशिया बनती है तो उसकी कीमत के हवाले से अगर बात की जाए तो हद से ज़्यादा होती है, लेकिन यहाँ मोटरसाइकिल के हवाले से एक बेहतरीन रद्द-ए-अमल है। आपकी कीमत सिर्फ और सिर्फ आपको मिल रहा है 19,000 रुपए में। जी हाँ, 19,000 रुपए में दोस्तों कुछ भी नहीं मिलता। अगर आप सेकंड हैंड यूज़ में कोई भी ख़रीदना चाहते हैं मोटरसाइकिल तो आपको वो भी नहीं मिलने वाला, लेकिन ये आपको मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ 19,000 रुपए में। बहुत ज़बरदस्त मोटरसाइकिल है। आप देख सकते हैं, इसकी लुकिंग देख सकते हैं कि किस कदर ब्यूटीफुल है। आपकी इसकी फ्रंट लुकिंग देख सकते हैं, बैक लुकिंग देख सकते हैं, साइड लुकिंग देख सकते हैं। तो पिक्चर में मैंने आपको सारे जो है पिक्स दिखा रखी हैं। उम्मीद करते हैं कि आज की इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों को बहुत ज़बरदस्त लगी होगी। अगली वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमारी हौसला अफजाई के लिए अल्लाह हाफिज़। साकिब टेक्नोलॉजी।